अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैं ज़हूर अहमद ज़हूर मोबाइल रिपेयरिंग से आज फिर एक नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। आप देख सकते हो कि मेरे पास एक हेयर स्ट्रेटनर रिपेयरिंग के लिए आया है। मैं इसको ओके करने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों, मीटर को मैंने डायोड मोड पर सेट कर लिया है। अब इसकी पावर केबल को हम टेस्ट करेंगे। आप देख सकते हो एक पॉइंट में इधर लगाया है और एक उधर लगाया है। ये 0 0 बता रही है, ये इसकी लाइन ओके है। और दूसरी को भी हम टेस्ट कर रहे हैं, ये भी 0 0 बता रही है। पावर केबल इसकी ओके है, ये अंदर से निकली हुई है और इसका लॉक भी टूटा हुआ है। मैं सबसे पहले पावर केबल लगा कर टेस्ट कर लेता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हो ये जो कनेक्टर है इसका टूटा हुआ है। मेरे जो दाएं हाथ पर है ये कनेक्टर टूटा हुआ है और इसका आप ऊपर टांका भी देख सकते हो। जो 220 का इधर टांका लगता है वो भी टूटा हुआ है। जो ये पॉइंट डायरेक्ट अंदर जाकर मिलता है, जिससे हम इसको घुमा सकते हैं। सबसे पहले मैं इस टांके को लगाऊंगा और दोस्तों, टांका मैं लगा लिया है। मीटर को मैंने डायोड मोड पर सेट कर लिया है। एक पॉइंट मैं स्विच पर लगाऊंगा और दूसरा पॉइंट जो उधर लाइन जाएगी वो 0 0 बताएगी। और आप दूसरा पॉइंट भी स्विच के साथ लगाकर उधर को मैंने टेस्ट कर लिया है। दोनों वायरें इसकी ओके लग चुकी हैं। आप फिट करके टेस्ट कर लेते हैं कि इसमें आगे तो कोई और फॉल्ट नहीं है। दोस्तों, अब मैं फिट कर रहा हूँ और इसकी मजबूती के लिए इसके ऊपर मैं सर्जिकल टेप इसके ऊपर लपेट दूंगा और पावर स्विच लगाकर आपको टेस्ट करवा देता हूँ। वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक कर लें, ज़हूर मोबाइल रिपेयरिंग को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके।
ज़िंदगी मिली तो अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पावर स्विच मैंने लगा दिया है और आप देख सकते हैं कि ये वर्क कर चुकी है और हीट अप हो रही है।